meet aspirants. Today, I'll be teaching you family poesy. Earlier, we have discussed the two families, Asteraceae, also called Compositae, and we also did Malvaceae, the cotton family. In today's video, I'll be dealing with family Poaceae, which is also known as Gramineae. Earlier, जो हमने दो families की थी, they were dicot families. While family Poaceae or Gramineae is a monocot family. So the members are monocotyledonous, which means their seed on germination produces a single cotyledon, right? And what is cotyledon? The seed leaf, the early form leaf, embryonic leaf are basically called cotyledon. So their seeds on germination form single cotyledon. Hence, the members are called monocots or monocotyledon. Clear? This family has got members which are very common around us. Jaise we have wheat, right? Triticum estivum. Wo bhi kya hai? Ek tarike ka monocot, ek grass family ka member hai. Rice, which is Oryzae sativa, that is also a monocot Poaceae family member. Saccharum officinarum, the sugar cane. Then we have the common grass, which is Cynodon dactylon, and even bamboo belongs to the family Poaceae. So first, as per the rule, we'll consider the vegetative features of this family. If I talk about the vegetative feature, the first feature we should always consider is their habit, right? So they are annual or perennial herbs. So majorly we have herbs in this family, either herbs with single 1 year of life cycle, that is annual, or perennial with more than 2 years of life cycle. Very rarely trees can be seen, trees like bamboo. Yes, so annual or perennial herb hai, jaise aapka Oryza jo hai, wo ek annual herb hai, while saccharum, sugar cane is perennial in nature. And bamboo comes under tree category, which is rarely found in case of Poaceae family. We have done in chapter morphology, while you deal with topic root, that in case of monocot, and specifically grasses, the tap root is ephemeral, right, which is for a short period of time, and it gets replaced by a fibrous root. Fibrous roots arises from the base of the stem, and when a root arises from part other than radical, we call it adventitious. So in this family, the root will be fibrous or other types of adventitious roots. Clear? Then we have stem. So stem here is cylindrical, herbaceous, greeny dikhegi. There will be no secondary growth because cambium is absent. So you will find stem thin, right? Not forming bark. So we have herbaceous, cylindrical. The stem of specifically grasses is called kulm, and it has got conspicuous nodes and internodes. The internodes are hollow. So if you see, this is the stem of a grass, which is kulm, and there are nodes and internodes. Nodes are the areas from where leaf or branch arise, whereas internode is the distance between two node, right? Ye ek node hai, N1 likh dete hain. Ye ek node hai, which is N2. इनके बीच में जो एरिया होगा, रीजन, इसको हम बोलेंगे इंटरनोड. क्लियर? देन समटाइम्स द मेंबर्स मे फॉर्म राइजोम और रनर. सो द नोड, द स्टेम कैन बी मॉडिफाइड अंडरग्राउंड और सब एरियल एरियल पार्ट्स में टू फॉर्म राइजोम और रनर्स. Underground rhizome is seen in all perennial grasses, since perennial grasses will have a life cycle of more than 2 years, so they need to store food for their unfavorable conditions, right? So they form rhizome. Rhizome stores food. Leaves ki baat karein, to leaves are alternate, with which means on each node you will have single leaf, and then other node will have another leaf in the different direction.
The leaves will be simple, यानी entire lamina होगा. Ligulate, ligulate means the leaf will show a presence of ligule. Ligule is a membranous like structure which is present at the junction of leaf base and the leaf sheath. Leaf base और sheath के junction पर एक membranous structure present होता है जिसको हम बोलते हैं ligule. यहाँ पर ये देखिए, ये वाला पार्ट ligule है. यहाँ पर देखो, ये वाला region ligule है. So what do? Ligule basically helps in preventing the water or insect from entering into the leaf sheath. So ligulate leaves है. Ex-stipulate, which means stipules are absent. The leaves are sessile with long sheathing base. ये भी आपने पढ़ा है अपने चैप्टर में, that in case of monocots, the leaf base modifies into a sheath-like structure which is called leaf sheath. That provides, देखो यहाँ पर, this is leaf sheath. ये पूरा जो है, ये leaf sheath है, जो leaf को cover करके रखता है या stem को भी cover कर लेता है, in order to prevent the shoot from breaking and ensuring a kind of rigidity to grow erectly, also to avoid damage to the meristematic tissue. So leaf sheath, where the base of the leaf will expand into a sheath or a covering like structure, is a characteristic of Poaceae family members. Parallel venation hogi, monocots hain to venation kaise hoga? Parallel hoga. Parallel venation means, if we draw a leaf, there will be a single midrib and all other branches will be arising from the same point that will run parallel to it. So there will be parallel venation. In dicots we have reticulate. In monocots, we have parallel venation. Okay? Done? Then, leaf base forming tubular sheath that surrounds the internode incompletely. So, sheath बहुत important है कि leaf sheath किसमें बनता है, ये आपको पता होना चाहिए. Parallel venation एक important question बन सकता है. It is part of your theory, chapter theory as well. Clear? Now coming to the floral characters. So एक बार vegetative phase हो जाएगा and there will be appearance of flower that will mark the beginning of the reproductive phase. So floral characters में सबसे पहले हमें पता होना चाहिए inflorescence. So, the inflorescence in case of family Poaceae is either spike of spikelet or panicle of spikelet, right? If we first talk about what is spike of spikelet, which is more common, right? तो कुछ ऐसा दिखता है आपका spike of spikelet. आपने ये देखा होगा, if you have seen wheat, तो ये सबने देखा होगा, है ना? ये एक inflorescence है. यहाँ पर what is important to understand first is what do we mean by spikelet? Spike of spikelet बोलो या panicle of spikelet बोलो, spikelet is the common word. तो पहले हम समझते हैं spikelet क्या है. See, the spikelet here is the inflorescence unit. एक unit है inflorescence की. Many spikelet clustered together on an axis will either form the spike or it will form the panicle. So spikelets ka clustering on the inflorescence axis will give you either spike or panicle. Correct? Spikelet kya ho gaya? Unit of inflorescence hai. Hame pata hai, jab reproductive phase aata hai, to shoot apical meristem changes into inflorescence meristem ya floral apical meristem. Aur jo shoot axis hoti hai, wo inflorescence axis ban jati hai. Correct? Inflorescence axis को, main axis को हम rachis भी बोलते हैं. अगर unit of inflorescence, यहाँ पर इसको थोड़ा zoom in करके मैंने यहाँ show किया है, इसमें if you see each of this structure, ये जो है ये spikelet है, correct? This structure is
स्पाइकलेट, ठीक है? ये स्पाइकलेट है यूनिट ऑफ इनफ्लोरोसेंस. व्हेन द स्पाइकलेट्स आर अरेंज्ड ऑन एन अनब्रांच्ड एक्सिस, मेन एक्सिस व्हिच इज कॉल्ड रैकिस, तो उसे बोलते हैं स्पाइक ऑफ स्पाइकलेट. स्पाइक इज अ काइंड ऑफ रेसीम, अ टाइप ऑफ रेसीम व्हिच हैज गॉट द अनब्रांच्ड एक्सिस विद द सेसाइल फ्लावर्स. करेक्ट. यहां पर जो फ्लावर्स हैं दे आर इनसाइड अ यूनिट कॉल्ड स्पाइकलेट्स. सो व्हेन द स्पाइकलेट्स आर अरेंज्ड ऑन द मेन एक्सिस और द इनफ्लोरोसेंस एक्सिस व्हिच इज कॉल्ड रैकिस, वी कॉल इट spike of spikelet. But if the main axis is branched and the spikelets are arranged on the branches, it is called panicle of spikelets. तो अगर आपका main axis branched होगा और फिर उस branches पर unit of inflorescence which is spikelet arranged होंगे तो panicle होगा, और अगर spikelets main axis पर ही arranged है which is rachis तो वो स्पाइक ऑफ स्पाइकलेट हो जाएगा. करेक्ट. इनफ्लोरोसेंस तो ग्रुप ऑफ फ्लावर्स होता है. अभी हमें फ्लावर्स नहीं मिला तो हमने एक टर्म बोला यूनिट ऑफ इनफ्लोरोसेंस, राइट? आई टॉक्ड अबाउट यूनिट ऑफ इनफ्लोरोसेंस, जिसको हमने क्या बोला, स्पाइकलेट, है ना? यूनिट ऑफ इनफ्लोरोसेंस क्यों बोला है? बिकॉज विद इन द स्पाइकलेट ओनली we have flowers. जो flowers हैं वो इन spikelets के अंदर ही arranged है, ठीक है? Flowers यानी यहाँ पे inconspicuous है, ज़्यादा showy नहीं है, बड़े नहीं है, small and inconspicuous है, which are present inside spikelet. इसलिए spikelet को unit of inflorescence बोला गया है. यहाँ पर फ्लावर्स इनकॉन्स्पिक्यूस क्यों है? बिकॉज दीज फ्लावर्स आर पॉलिनेटेड बाय विंड, राइट? और विंड पॉलिनेशन में कोई अट्रैक्शन नहीं करना है इंसेक्ट का, तो इसलिए फ्लावर्स को बड़ा बनाने का कोई फायदा ही नहीं है प्लांट के लिए. सो दे हैव गॉट स्मॉल फ्लावर्स, द इनकॉन्स्पिक्यूस फ्लावर, बट दे हैव एक्सपोज्ड एंथर एंड स्टिग्मा सो दैट दे कैन फ्लटर इन द विंड एंड द पोलन्स कैन बी टेकन अवे और स्टिग्मा विल बी फेदरी टू कैच द पोलन. द पार्ट विद इन विच द फ्लोरेट्स, बिकॉज दे आर इनकॉन्स्पिक्यूस, आर प्रेजेंट, वी कॉल इट एज स्पाइक नेट. क्लियर? तो ईच ऑफ दिस स्ट्रक्चर इज अ स्पाइकलेट. ये एक स्पाइकलेट है जिसके अंदर फ्लावर्स होंगे. देखिए, ये इसमें से, इस इनफ्लोरोसेंस में से अगर ये निकाले तो ये क्या है, एक स्पाइकलेट है, और आप देखो स्पाइकलेट के अंदर ये फ्लावर्स अरेंज्ड है, ठीक है? फ्लावर्स, वो देखो फ्लोरेट. और अच्छे से देखें तो इफ यू सी, ये एक स्पाइकलेट है, स्पाइकलेट के अंदर ये फ्लोरेट्स हैं. This is floret 1, floret 2, ठीक है? If you see, बाहर आपको कुछ ग्लू, ये membranous scale-like structure दिख रहा है, इनको बोलते हैं ग्लू. तो spikelet की जो membranous covering या scale-like structure होता है, that are called, which are enclosing the florets, उसको बोलते हैं glooms. So we can say glooms ideally represent the bract of the spikelet, not of the floret. Spikelet का bract-like structure है, ठीक है? Which encloses the florets inside it. देखो, ये glooms हो गए बाहर, ये आपकी rachis का part हो गया. अभी देखो main axis जिस पर फ्लावर अरेंज थे उसको हमने क्या, स्पाइकलेट्स अरेंज थे उसको हमने क्या बोला, रैकिस, ठीक है? रैकिस पर आपके स्पाइकलेट यानी यूनिट ऑफ इनफ्लोरोसेंस अरेंज्ड है. ये मैं स्पाइकलेट्स बना रही हूं. स्पाइकलेट्स के अंदर वी हैव फ्लोरेट्स जो दिख रहा है. तो स्पाइकलेट के अंदर बेटा जिस एक्सिस पर फ्लोरेट्स या फ्लावर्स लगे हैं, सेसाइल हैं या फिर पेडिसिलेट वाले हैं, वैसे सेसाइल होते हैं,
उस एक्सिस को बोलेंगे रेचुला. ठीक है, द मेन एक्सिस इज द रैकेट ऑन विच स्पाइकलेट्स आर अरेंज्ड एंड द एक्सिस ऑफ द स्पाइकलेट ऑन विच द फ्लोरेट्स और द फ्लावर्स आर अरेंज्ड इज कॉल्ड रेचुला. ठीक है, देखिए अब इसका यहां पर पढ़ भी लेते हैं, आपको और अच्छे से समझ में आएगा. इन फ्लोरोसेंस इज ईदर स्पाइक ऑफ स्पाइकलेट लाइक इन केस ऑफ वीट ट्रिटिकम और इट इज पैनिकल ऑफ स्पाइकलेट लाइक इन केस ऑफ ओट. ठीक है, एवेना इज ओट. पहले स्पाइकलेट क्या होता है, इट इज अ यूनिट ऑफ इनफ्लोरोसेंस. यूनिट ऑफ इनफ्लोरोसेंस इज स्पाइकलेट. वॉट इज स्पाइकलेट अगर और आपको बताना है अच्छे से, देन इट्स नथिंग बट ग्रुप ऑफ फ्लावर्स एनक्लोज्ड इन अ मेम्ब्रेनस स्केल लाइक स्ट्रक्चर कॉल्ड ग्लूम्स. ठीक है, स्पाइकलेट ग्रुप ऑफ फ्लोरेट. ईच स्पाइकलेट हैज वन और मोर फ्लोरेट्स और फ्लावर्स इन इट. द स्पाइकलेट्स आर फर्दर ग्रुप्ड इन टू पैनिकल्स और स्पाइक्स डिपेंडिंग अपॉन द अरेंजमेंट ऑफ द स्पाइकलेट्स. क्या वो मेन एक्सिस पर अरेंज्ड है या फिर ब्रांच्ड एक्सिस पर, ब्रांचेस पर, उसके बेसिस पर हमारे पास स्पाइक होता है या पैनिकल होता है. क्लियर हुआ? स्पाइक ऑफ स्पाइकलेट. द स्पाइकलेट फॉर्म डेंस क्लस्टर इन सेसाइल मैनर ऑन द मेन एक्सिस. तो जब स्पाइकलेट्स सेसाइल मैनर पर मेन एक्सिस पर अरेंज्ड होते हैं विच इज कॉल्ड, देखो यहाँ लिखा है ना रैकिस, देन इट इज बेसिकली स्पाइक ऑफ स्पाइकलेट लाइक इन केस ऑफ वीट. पैनिकल ऑफ स्पाइकलेट्स. द स्पाइकलेट्स आर अरेंज्ड ऑन ब्रांच्ड एक्सिस विच इज पैनिकल एज इन केस ऑफ ओट्स एविना. द पार्ट ऑफ स्पाइकलेट दैट बियर द फ्लोरेट. अब स्पाइकलेट का वो पार्ट जिस पर फ्लावर्स अरेंज्ड है इज कॉल्ड रेचुला, जो मैंने आपको यहां समझाया. ठीक है, स्पाइकलेट का वो पार्ट जिस पे फ्लोरेट्स अरेंज्ड है. एट द बेस ऑफ द स्पाइकलेट. स्पाइकलेट के बेस पे टू स्टेराइल स्केल्स आर प्रेजेंट और उन स्केल्स को हम बोलते हैं ग्लूम्स एनक्लोजिंग द स्पाइकलेट. ग्लूम्स बेसिकली रिप्रेजेंट द ब्रैक्ट ऑफ द स्पाइकलेट. अबव द ग्लूम उस ब्रैक्ट लाइक स्ट्रक्चर पर, स्केल लाइक स्ट्रक्चर के ऊपर क्या होंगे, फ्लोरेट्स प्रेजेंट होंगे. अब आते हैं हर एक फ्लोरेट के ऊपर. देखो ये स्पाइक हो गई, यूनिट इज स्पाइकलेट. इन स्पाइकलेट के अंदर क्या प्रेजेंट होंगे, फ्लोरेट्स. और स्पाइकलेट की कवरिंग क्या कहलाएगी, ग्लूम. ये अंदर फ्लोरेट्स हैं, देखो अंदर फ्लोरेट्स. क्लियर? यहां पर और क्लियर दिख रहा है, दिस इज द ग्लूम, फर्स्ट ग्लूम, सेकेंड ग्लूम. ये एक स्पाइकलेट है और इसके अंदर ये फ्लोरेट्स हैं. वन वन टू थ्री, है ना, ये फ्लोरेट्स हो गए. ये एक डायग्रामेटिक स्केच है स्पाइक ऑफ स्पाइकलेट का. देखो आपका ये मेन एक्सिस हो गया विच इज रैकिस. मेन एक्सिस रैकिस, है ना, जिस पर स्पाइकलेट होगा. ये स्पाइकलेट अगर हम देखें तो ये ग्लूम हो गए उसके, स्टेराइल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर और स्केल. उसमें अंदर ये जो पार्ट है या ये जो ब्रांच है जिस पर फ्लावर अरेंज्ड है इसको हम रेचुला बोलेंगे. क्लियर हुआ? अब देखते हैं फ्लोरेट के बारे में कि ये जो अंदर फ्लावर्स हैं उसका क्या. फ्लावर में जब आप फीचर्स पढ़ते हो तो सबसे पहले वी सी कि इट इज ब्रैक्टिएट और ई ब्रैक्टिएट. ब्रैक्ट प्रेजेंट है या नहीं प्रेजेंट. तो यहाँ पे जो फ्लावर है वो कैसे है, ब्रैक्टिएट है, यानी दे हैव गॉट ब्रैक्ट्स. क्लियर? तो सबसे पहले ईच फ्लोरेट विल हैव अ पेयर ऑफ ब्रैक्ट. यहाँ पर जो पेयर ऑफ ब्रैक्ट होता है उसे हम पेलिया बोलते हैं. ग्लूम्स जो है वो स्पाइकलेट की मेम्ब्रेनस स्केल लाइक स्ट्रक्चर थे जो ब्रैक्ट की तरह लगते हैं बट वो स्पाइकलेट का है. यहाँ पर हर एक फ्लावर की, वी आर टॉकिंग अबाउट इंडिविजुअल फ्लावर और फ्लोरेट बिकॉज दे आर इन कॉस्पिकुअस विच इज प्रेजेंट इन साइड द स्पाइकलेट. सो ईच फ्लावर इज अ ब्रैक्टिएट फ्लावर विच मीन्स दे हैव गॉट अ ब्रैक्ट. The bract, the pair of bract here is called palea.
टू टाइप्स होते हैं, एक सुपीरियर पेलिया होता है, एक इन्फीरियर पेलिया होता है. सुपीरियर पेलिया इज बिगर एंड द इन्फीरियर पेलिया इज स्मॉल, विच इज ऑल्सो कॉल्ड लेमा. द लेमा विल गिव राइज टू अ लॉन्ग स्टिफ रिजिड स्ट्रक्चर, फिलामेंटस स्ट्रक्चर वी कॉल ऑन. ठीक है, ये मैं आपको यहाँ दिखाती हूँ. इफ यू सी, ये एक फ्लोरेट है. देखो इस फिगर में ये एक फ्लोरेट है स्पाइकलेट के अंदर, ठीक है, जो मैंने इनसर्कल किया है. इसमें ये वाला पार्ट ब्रैक्ट है, एक दो, ठीक है, पेयर ऑफ ब्रैक जिसे हम पेलिया बोल रहे हैं. सुपीरियर पेलिया, इन्फीरियर पेलिया. इन्फीरियर पेलिया को हम लेमा भी बोलते हैं, जिससे ये देख रहे हो, ये पॉइंटेड स्ट्रक्चर, इसी को बोलते हैं ऑन, अराइजिंग फ्रॉम लेमा. यहां पर आई विल शो यू, ये देखो, ये जो स्ट्रक्चर निकल रहा है ऐसे इतना, या फिर यहां पर जब आपने इनफ्लोरोसेंस देखी तो ये जो बेटा स्ट्रक्चर, ये जो ब्रिसल लाइक स्ट्रक्चर निकल रहे हैं, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, वी कॉल देम एज ऑन. इस ऑन का फंक्शन क्या होता है, द ऑन बेसिकली हेल्प्स इन प्रिवेंटिंग प्लांट फ्रॉम हर्बीवोरस एनिमल्स, उससे भी हेल्प कर, उसमें ये हेल्प करता है, या फिर इन द डिस्पोजल ऑफ सीड में भी ये हेल्प कर सकता है. ठीक है, सो इफ वी टॉक अबाउट फ्लावर, दे आर ब्रैक्टिएट, ब्रैक्टिएट फ्लावर है, ब्रैक्ट है. नेक्स्ट पॉइंट में अगर देखो, ईच फ्लोरेट इज एनक्लोज्ड इन पेलिया. ब्रैक्ट को क्या बोलते हैं, जैसे मैंने आपको बोला था, पेलिया इज द ब्रैक्ट ऑफ द फ्लोरेट, विच इज इन्फीरियर पेलिया, विच इज ऑल्सो कॉल्ड द लेमा, जैसे मैंने आपको बोला, एंड अबव इट इज अ सुपीरियर पेलिया. तो इन्फीरियर पेलिया को हम लेमा भी बोलते हैं. द लेमा फ्रीक्वेंटली बेयर्स अ लॉन्ग स्टिफ हेयर कॉल्ड ऑन. तो लेमा पे क्या है, एक स्टिफ हेयर लाइक स्ट्रक्चर है जिसे हम ऑन कहते हैं. ये जितने भी ये स्ट्रक्चर्स ऐसे निकल रहे हैं ना, ये ऑन ही है. क्लियर हुआ, आगे दिखाते हैं आपको. अब नेक्स्ट क्या है, आर दीज फ्लोरेट्स पेडिसिलेट और सेसाइल, है ना. नेक्स्ट चीज हमें ये देखनी है. तो ये जो फ्लोरेट्स होते हैं ये सेसाइल होते हैं, यानी दे डू नॉट हैव पेडिसिल, सो दे आर सेसाइल. दे आर इनकम्प्लीट, विच मीन्स नॉट ऑल द फोर वर्ल्ड्स आर प्रेजेंट. यहाँ पर कैलेक्स और कोरोला नहीं होता, दे आर फ्यूज टू फॉर्म अ पेरियंट, और पेरियंट को यहाँ पर हम बोलते हैं लॉडिक्यूल. इन सम फ्लोरेट द लॉडिक्यूल माइट ऑल्सो बी एबसेंट, इसलिए इनकम्प्लीट फ्लावर है. बायसेक्सुअल, और अगर हुआ भी तो पेरियंट की फॉर्म में, देन बायसेक्सुअल हो सकते हैं, जैसे कि राइस और राइजा. रेयरली वी विल हैव यूनिसेक्सुअल, जैसे कि कॉर्न, जिया मेज. जाइगोमॉर्फिक है, यानी यू कैन डिवाइड द फ्लावर इनटू इक्वल पार्ट्स बाय पासिंग थ्रू ओनली वन प्लेन. हाइपोगाइनस है, विच मीन्स सुपीरियर ओवरी. ठीक है, पेरियंट की बात करते हैं. पेरियंट को वी ऑल्सो कॉल इट एज लॉडिक्यूल, जैसे मैंने आपको बोला. सो कैलेक्स एंड कोरोला आर फ्यूज टुगेदर टू फॉर्म लॉडिक्यूल और पेरियंट, द मेम्ब्रेनस स्केल लाइक स्ट्रक्चर. दे मे बी एब्सेंट और इफ प्रेजेंट आर इन द नंबर 2 और 3. उसके बाद वी विल हैव एंड्रोशियम. एंड्रोशियम जो है बेसिकली स्टेमेंस जो है, द मेंबर्स ऑफ द एंड्रोशियम या तो तीन होंगे, और थ्री एंड्रोशियम इज द मोस्ट कॉमन नंबर. रेयरली वी सी 6, कैन बी सीन इन केस ऑफ बैम्बू. सो यूजुअली, यानी कॉमनली स्टेमेंस आर 3, रेयरली
वी हैव सिक्स विच इज बैम्बू ओराइजा, इनमें आपको देखने को मिल सकता है सिक्स. एंड पॉली एंड्रस विच मीन्स फ्री, फ्री स्टेमेंस है, फ्री एंथर, फ्री फिलामेंट, फ्री स्टेमेंस. फिलामेंट्स आर लॉन्ग एंड एंथर इज डाइथीकस विथ टू थीका, टू कवरिंग ईच लोब विल हैव टू स्पोरांजियम. गाइनोशियम की बात करें, दे आर मोनोकार्पिलरी, सिंगल कार्पल और पिस्टल. दी ओवरी हाइपोगाइनस है तो ओवरी सुपीरियर होगी. यूनिलोक्यूलर है विद बेजल प्लासेंटेशन हैविंग सिंगल ओव्यूल. सो प्लासेंटेशन पोएसी में बेजल है. स्टाइल बहुत छोटा होता है या एब्सेंट होता है. एंड स्टिग्मा, एज आई टोल्ड अर्लियर, विन पॉलिनेटेड फ्लावर्स में एंथर और स्टिग्मा काफ़ी एक्सर्टेड होते हैं, एक्सपोज होते हैं, इवन दो द फ्लोरेट इज स्मॉल. तो यहाँ पर जो स्टिग्मा है वो फेदरी है, और फेदरी क्यों है, सो दैट इट कैन ईजिली ट्रैप दी पोलन. ये फेदरी स्टिग्मा आपने फीचर पढ़ा भी है इन चैप्टर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन फ्लावरिंग प्लांट्स, है ना. तो उसमें आपने मेज के लिए पढ़ा है विच इज अ मेंबर ऑफ पोएसी फैमिली. बट यहाँ पर जो स्टिग्मा, फेदरी स्टिग्मा है वो दो है. सो देयर आर टू फेदरी स्टिग्मा, वेरी इंपॉर्टेंट. अब मैं आपको ये चीजें दिखाती हूँ. देखो स्पाइक ऑफ स्पाइकलेट, एक स्पाइकलेट देखेंगे तो यहाँ पर एक स्पाइकलेट में भी एक फ्लोरेट का डायग्राम है. अगर आप इधर देखो, इससे करते हैं, ये आपका इंफीरियर पेलिया हो गया विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज लेमा. ये आगे जाके ऑन बनाएगा. ये जो है सुपीरियर ब्रैक लाइक स्ट्रक्चर विच इज कॉल्ड पेलिया. सो पेलिया आर द ब्रैक्स ऑफ द फ्लोरेट्स, दो होते हैं इंफीरियर और सुपीरियर. इंफीरियर वाले को हम लेमा भी बोलते हैं. देन अंदर वी हैव स्टेमेंस, कितने हैं, तीन है. तो एक दो, मतलब देर कैन बी सिक्स ऑल्सो बट थ्री इज वेरी कॉमन. सो वन टू एंड थ्री. देन डू यू सी सम फेदरी, ये फेदरी स्ट्रक्चर दो दिख रहे हैं, एक ये है और एक ये वाला है. दिस इज फेदरी स्टिग्मा, है ना, यही किया था हमने. इसमें भी आप अच्छे से देख सकते हो, दिस फिगर इज ऑल्सो वेरी गुड. यहाँ पर लेमा दिखाया है छोटा वाला पीछे की ओर. देन यू हैव वेरी क्लियर कट तीन स्टेमेन है, एंथर दिख रहा है उनका. ये जो पिंकिश में दिखाया है दैट इज स्टिग्मा, फेदरी स्टिग्मा. अंदर ओवरी है, सुपीरियर है, एवरी पार्ट इज अराइजिंग फ्रॉम बिलो इट. सो सुपीरियर ओवरी बेजल प्लासेंटेशन होगा, ठीक है. अगर अब इफेक्ट देखो, लेमा फॉर्मिंग दी ऑन, है ना, ब्रिसल लाइक स्ट्रक्चर. इफ आई टॉक अबाउट इट्स फ्रूट, देन द फ्रूट ऑफ पोएसी फैमिली इज कॉल्ड कैरियोप्सिस. कैरियोप्सिस ऐसा फ्रूट होता है जिसमें सीड कोट एंड द फ्रूट वॉल आर फ्यूज टुगेदर. तो सीड कोट और फ्रूट वॉल जब फ्यूज होती है एंड यू कैन नॉट डिस्टिंग्विश कि फ्रूट वॉल है या सीड वॉल है, तब उस फ्रूट को हम क्या कहते हैं, कैरियोप्सिस. फ्रूट वॉल कंप्लीटली फ्यूज विद द सीड कोट. सो ये जो भी आप देख रहे हो ग्रेन्स, ये सारे फ्रूट ही है, कैरियोप्सिस है ये, ठीक है. क्योंकि बिकॉज दिस इज अ मोनोकॉट फैमिली, सो सीड्स विल बी एंडोस्पर्मिक कंटेनिंग अ सिंगल कॉटिलिडन विच इज स्क्यूटेलम. फ्रूट मोस्टली वन सीडेड, कैरियोप्सिस है, यानी फ्रूट वॉल कंप्लीटली फ्यूज विद द सीड कोट. बहुत रेयरली होगा कि आपको बेरी या नट टाइप का फ्रूट मिलेगा. बैम्बू में बेरी मिल सकता है, अदरवाइज वी डू हैव कैरियोप्सिस ओनली, वही आपको करके आना है, क्लियर है. नाउ इफ आई टॉक अबाउट इट्स फ्लोरल डायग्राम, फ्लोरल डायग्राम से पहले उसका फ्लोरल फॉर्मूला करते हैं, है ना. फ्लोरल फॉर्मूला लिख लेंगे फिर फटाफट फ्लोरल डायग्राम भी हमें आ जाएगा. सो फ्लोरल फॉर्मूला, इफ आई टॉक अबाउट फ्लोरल फॉर्मूला, सबसे पहले हम क्या देखते हैं उसमें, ब्रैक्टिएट और ई ब्रैक्टिएट. सो ये तो हमारा ब्रैक्टिएट है, बी आर.
फिर बाइसेक जाइगोमॉर्फिक और एक्टिनोमॉर्फिक. दिस फ्लोरेट इज जाइगोमॉर्फिक, उसका साइन बना दिया. बाइसेक्सुअल और यूनिसेक्सुअल, मोस्टली आपको बाइसेक्सुअल मिलेंगे, तो मैं ये वाला बना के चल रही हूँ. देन वी हैव पेरियंट, क्योंकि कैलेक्स और कोरोला फ्यूज्ड है पेरियंट की फॉर्म में, एंड सो वी राइट पी. और टू मोस्ट कॉमन नंबर है, ब्रैकेट में आप इसको लॉडिक्यूल भी लिख सकते हो, ठीक है, लॉडिक्यूल्स. देन पेरियंट के बाद हमारे पास होगा एंड्रोशियम. अगर आप कॉमन नंबर की बात करो तो 3 होंगे, बट इफ यू टॉक अबाउट बैम्बू राइस देन उसमें आपको 6 करना पड़ेगा. और पॉली एंड्रस थे, फ्री थे, तो हम ब्रैकेट नहीं बनाएंगे. गाइनोशियम की बात करें देन मोनोकार्पिलरी ओवरी सिंगल, सो 1. और क्योंकि ओवरी सुपीरियर है सो इसको हम सुपीरियर कर देंगे ऐसे. तो ये हमारा हो गया फ्लोरल फॉर्मूला फॉर पोएसी फैमिली. बस नंबर वेरी कर सकता है, अगर आप बैम्बू लोगे तो ये 6 हो जाएगा, देन कभी कभार पेरियंट 2 to 3 हो जाते हैं. 2 कॉमन है इसलिए आपको मैंने बता दिया. नाउ इफ आई टॉक अबाउट फ्लोरल डायग्राम, ये ट्रिटिकम एस्टिवम वीट का है. यहाँ पर वील हैव फर्स्ट दी मदर एक्सिस, जाइगोमॉर्फिक है इसलिए मदर एक्सिस ऐसे बनाई है जो रिप्रेजेंट करती है पोस्टीरियर साइड ऑफ दी फ्लावर को. मदर एक्सिस ऑलवेज रिप्रेजेंट पोस्टीरियर साइड ऑफ द फ्लावर. उसके बाद हमारे पास क्या था, ब्रैक पेलिया, एक सुपीरियर और एक इन्फीरियर. तो इन्फीरियर वाला देखो बाहर की ओर, ये है लेमा जिसे बोला है, सुपीरियर ये रही, ठीक है. देन वी हैव गॉट पेरियंट लॉडिक्यूल, 2 कॉमन नंबर है, तो ये रहा पेरियंट हमारा लॉडिक्यूल, ठीक है. देन कॉमन नंबर फॉर एंड्रोशियम 3, पॉली एंड्रस तो 3 एंथर बना दिए, स्टेमन बना दिए, ये पॉलीएंड्रस कंडीशन में. फिर सेंटर में वी हैव गाइनोशियम, मोनोकार्पिलरी, बेसल प्लासेंटेशन, ये बेस से प्लासेंटा निकल रहा है, सिंगल ओव्यूल. और इसमें बेटा ये जो दिखाया है, दीज आर 2 फेदरी स्टिग्मा, 2 फेदरी स्टिग्मा होते हैं, तो ये फेदरी स्टिग्मा को डिनोट किया गया है. दिस इज फॉर योर अंडरस्टैंडिंग. अदरवाइज जब हम फ्लोरल डायग्राम बनाते हैं तो वी नेवर लेबल इट, ठीक है. ये आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए है कि हर चीज़ फ्लोरल डायग्राम में जो बनाई गई है वो किसको रिप्रेजेंट कर रही है. यही चीज़ अगर आप बैम्बू के लिए देखते तो यहाँ पर लॉडिक्यूल का नंबर भी बढ़ जाता, 3 हो जाते, एंड इवन एंड्रोशियम भी देखो 6 है, 3 ये रहे, 3 इस तरीके से अरेंज्ड है, क्लियर. बाकी सब सेम है, क्लियर हुआ फ्लोरल डायग्राम एंड फ्लोरल फॉर्मूला. इकोनॉमिक इम्पॉर्टेंस, फूड यू नो, मेज है, बाजरा है, बार्ले है, देन राइस है, वीट है, सब कुछ फूड में आता है. फॉडर ऑल्सो, मेनी ग्रासेस आर यूज एज लाइक पैनिकन, साइनोडॉन, सिम्बोपोगॉन, दे आर यूज एज फॉडर फॉर एनिमल्स. शुगर का सोर्स, वी हैव शुगर केन, शुगर केन कल्टिवेटेड इन द फॉर्म ऑफ बेसिकली फॉर गुड एंड शुगर के लिए. बिल्डिंग मटीरियल, सम स्पीशीज ऑफ बैम्बू, बैम्बू जो है काफ़ी कुछ स्पीशीज जैसे स्पेसिफिकली वल्गैरिस का हट्स बनाने के लिए, स्कैफोल्डिंग के लिए यूज होता है. पेपर मैन्युफैक्चर भी बैम्बू ग्रासेस से किया जा सकता है. ऑर्नामेंटल प्लांट्स भी इस फैमिली में आते हैं. बैम्बू की कुछ स्पीशीज छोटी छोटी हाउस में रखी जाती है एज एन ऑर्नामेंटल प्लांट की तरह, क्लियर. सो दैट्स ऑल फॉर टुडे. आई रियली होप दैट यू आर क्लियर विद द फैमिली पोएसी, विच इज ऑल्सो कॉल्ड ग्रामिनी, अ मोनोकॉट फैमिली. Every feature I have tried to explain well according to me. If you still have any doubt, do comment down in the comment section. And if you really like my video, do like, share and subscribe to our channel. Stay tuned for more updates. Till then, bye. Stay happy.